तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग। आज आप देख रहे हैं कि ये मेरा जो देख रहे हैं आप, ये मेरा 30 गैलन का एक टैंक है, जहाँ पे मैंने रखे दो सिवराम्स, एक पैरेट और दो ऑस्कर्स, और साथ में दो सिकलेट्स भी है कॉन्विक्टेड, एक वाइट और एक ब्लैक स्ट्रिप्ड। वो कहीं छुपा रहता है हमेशा। और देख सकते हैं कि ये मैंने जो स्टोन्स रखे हैं ये एक्चुअली मेरे घर पे ही थे सीमेंट के, तो मैंने ये उनको भी डाल दिया यहाँ पे। और ये तो मेरे सकर्स है जो इस एक्वेरियम में सबसे पहले से है। और ये मेरे जो सिवराम्स है, और ये देख सकते हैं ये चिकन हार्ट है जो आज मैं इनको खिलाने वाला हूँ। इनको पहले छोटे छोटे पीसेस में कर लीजिए, ठीक है, ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। एक्चुअली मेरे ऑस्कर्स थोड़े छोटे हैं अभी, तो इसीलिए उनको लाइक छोटे छोटे पीस करके खिलाना पड़ता है। तो चलिए मेरे एक्वेरियम में चलते हैं अभी। तो अभी देख सकते हैं आप, ये मेरा जो एल्बिनो ऑस्कर है, एक्चुअली ये लोग को पता चल चुका है कि मैं इनको चिकन हार्ट देने वाला हूँ अभी। तो आप देखना अभी जब मैं इनको दूंगा तो कैसे खाते हैं ये लोग। और ये मेरे सिवराम्स जो है जो हमेशा फाइट करते रहते हैं, मुझे पता नहीं कि ये मेल फीमेल है या फिर मेल मेल है, मुझे किसी से पता नहीं, हमेशा ऐसे ही रहते हैं ये लोग। तो और ये मेरा शक्कर आ गया बीच में। तो चलो अभी ये पैरेट आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये रहा मेरा जो कॉन्विक्टेड है, मैंने बोला था सिकलेट, ये हमेशा ऐसे ही ऊपर ही रहता है क्योंकि वो जो वाइट वाला है वो हमेशा इसको भगाता रहता है। तो अभी देते हैं, देखिए आप लोग। और आप याद रखिएगा कि ऑस्कर्स एक्चुअली बहुत मैसिव ईटर्स होते हैं। ये लोग अपनी जो भी दिखता है इनको, ये उस पर ही झपट पड़ते हैं। तो फिर आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप इनको ओवर फीड ना कर दें। ये लोग खाते रहेंगे जब तक लाइक इनका मुंह तक नहीं आ जाता। तो इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ज़्यादा ज़्यादा ना खिलाएं इनको। वैसे भी आपको पता है कि अगर मेरी तरह स्टूडेंट है तो फिर आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं होंगे, तो फिर कि आप थोड़े महंगे लाइक टेट्रा या फिर हिकारी आप इनको खिलाए, तो फिर आपको क्या करना है, लाइक चिकन हार्ट्स, और फिर चिकन थोड़े कम कॉस्टली होते हैं तो फिर आप लोग वो यूज़ कर सकते हैं। और इससे भी लाइक इनका हेल्थ अच्छा रहता है, इनकी इम्यूनिटी अच्छी रहती है, और साथ में इनका कलर्स भी बहुत अच्छे से आते हैं। तो फिर आप चाहे तो रॉ चिकन हार्ट्स खिला सकते हैं इनको, पैरट्स को भी खिला सकते हैं। कि आप देख सकते हैं मेरे पैरट का कलर अभी जब मैं लाया था पहली बार इनको, तब से भी ये बहुत अच्छा भी था अभी, लाइक इसका कलर अभी भी बहुत अच्छा है, और वैसे भी पहले से भी बहुत अच्छा कलर निखर आया है इसका। तो इसीलिए मैं इनको कभी कभी चिकन हार्ट्स खिलाता हूँ, तो और कभी कभी श्रिम्प्स खिलाता हूँ। वो बाज़ार में मिल जाता है 60 रुपये में, लाइक 60 रुपये में 250 ग्राम्स मिल जाता है। और चिकन हार्ट तो आपको पता ही है कि ये बहुत सस्ते होते हैं। अगर आप मार्केट में जाएंगे तो फिर उनको बोलेंगे तो फिर वो 20 रुपये का बहुत सारा दे देते हैं, तो फिर उससे हो जाता है आपका। जैसे मैंने आज थोड़ा सा ही लिया है, एक यहाँ पे जो दिख रहा है यहाँ पर दो चिकन हार्ट्स है आज। और ये लाइक इससे मेरा 2 दिन तक चल जाएगा, तो कोई नहीं। और ये सेवरांश लोग तो हमेशा फाइट करके रहते हैं, तो आप देख देख सकते हैं कि ये लोग, देखते हैं ये शायद मेरा पैरेट खाएगा अभी। नहीं, ये मिस कर गया। और जो वो छोटे छोटे मछली आप लोग देख रहे हैं, ये लोग मुझे एक्चुअली लोकल फिश मार्केट से मिल गए थे। तो मेरे को बहुत पसंद आया, तो मैंने इनको डाल दिया और देखा कि ये लोग एक्चुअली मेरे मॉन्स्टर फिश के साथ भी रह सकते हैं, लाइक वो लोग उनको अटैक भी नहीं करते, और ये लोग काफ़ी बड़े भी हो चुके हैं। मैं सोच रहा हूँ कि जब अपना नेक्स्ट टैंक बनाने वाला हूँ तो शायद मैं उसमें इन छोटे छोटे मछलियों को डाल दूंगा अंदर। तो ज़्यादा नहीं देंगे हम लोग खाने के लिए इनको, क्योंकि ज़्यादा खाना देने से इनको लाइक प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो फिर जितना था उतने ही रहने दीजिए। तो इतना ही था। थैंक यू फॉर वॉचिंग।